हेलो दोस्तों, आई होप सभी अच्छे होंगे। एक टेक्निकल इंजीनियर चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम क्या करने वाले हैं, हमारे पास एक Hyundai की और गाड़ी है जो कि 1.2 पेट्रोल इंजन है पापा। तो इसमें क्या है, कस्टमर का कंसर्न क्या है कि गाड़ी कभी कभी चलते चलते करंट छोड़ देती है, मिसफायर की तरह हो जाती है। एक साथ आरपीएम बढ़ते फिर डाउन होते हैं। सबसे पहले हम क्या चेक करने वाले हैं, सबसे पहले हम स्पार्क प्लग खोलेंगे, अच्छे तरीके से चेक करेंगे। उसके बाद देखते हैं आगे का प्रोसेस क्या है, क्यों मिसफायर करती है गाड़ी। पेट्रोल सीएनजी दोनों हैं। एयर फिल्टर की कंडीशन चेक कर लेते हैं सबसे पहले, क्या है, ताकि कोई डस्ट वगैरह ज़्यादा तो नहीं है। जैसे गाड़ी को लेके चलता है तो पता है लोड बहुत मानती है। तो अभी हम सबसे पहले एयर फिल्टर को निकालते हैं। एयर फिल्टर को हमने कंडीशन चेक किया, प्रॉपर ओके मिला है। अभी हम इसको साइड में रखते हैं। सबसे पहले एयर फिल्टर बॉडी को ओपन करेंगे। तो अभी हम एयर फिल्टर बॉडी को ओपन कर रहे हैं। सबसे पहले ये 10 नंबर का जो क्लिप होता है इसको ओपन कर लेते हैं। जला ली जाए, इसको ओपन करके उसके बाद हम इसको एयर फिल्टर का होल बाहर निकालेंगे और साथ में एयर फिल्टर कवर का 10 नंबर का बोल्ट होता है, इसको हम खोलने वाले हैं। प्रॉपर तरीके से एयर फिल्टर बॉडी को बाहर निकालेंगे। अभी हमने को लिया। फर्स्ट ऑफ ऑल एकदम इसके बाद सबसे पहले हम इसका नेगेटिव वायर को हटाते हैं ताकि हमारा कोई शॉर्ट सर्किट ना हो। अभी हमने इसको प्रॉपर तरीके से बाहर निकालते हैं। बहुत काफ़ी जाम हो चुका है, प्रॉपर बाहर निकल गया। और ये वाले इसको बाहर निकाल दिया। तो एयर फिल्टर का अपर वाला कवर है, इसको हमने ऐसे रखा और अभी हम एयर फिल्टर बॉडी को अलग करने वाले हैं। तो नीचे ये लगाएंगे थोड़ा बहुत सपोर्ट के लिए। अभी ये बाहर निकल गया। तो अभी हमने प्रॉपर बाहर निकल लिया। तो ये हमारी इग्निशन कॉइल है जो कि नंबर होता है सबसे पहले 1, 4 और ये वाला जो होगा वो 3 होगा, ये वाला 2 होगा। सबसे पहले हम इनको बाहर निकालते हैं। फिर उसके बाद स्पार्क प्लग खोलेंगे अच्छे तरीके से। तो अभी हम यूनिवर्सल और ये वाले 16 नंबर की जो प्लग गोटी होती है इस पर लगाते हैं। तो अभी हमने लगा लिया है, इसको हम इसे डालना है पहले नंबर प्लग के होल में। और गन की मदद से, जो न्यूमेट्रिक गन होती है उसकी मदद से हम स्पार्क प्लग, तो अभी हम स्पार्क प्लग खोल लेते हैं। सबसे पहले नंबर स्पार्क प्लग खुल गया। तो बारी बारी करके स्पार्क प्लग को बाहर निकाल लेंगे। और अच्छे से चेक करते हैं स्पार्क प्लग की कंडीशन, तो जो है प्रॉपर ओका ही है। इसमें 4 नंबर जो प्लग हमको थोड़ा शॉर्ट मिला है, जो कि मैं दिखा दूँ आपको। हल्का हल्का ये ब्लैक हो रखा है, चेंज करके दे देते। और साथ में क्या है कि बिल्कुल पे ऑयल आ रहा है, जैसे कि 4 नंबर का वाल्व सील खराब हो, इस टाइप से प्लग ऑयल है। एक बार सेल मारो, ठीक है। आप देख सकते हो 4 नंबर वाला प्लग है, ये जो इसमें ज़्यादा ऑयल है। ओके, तो फाइनली हमने चेक किया है। अभी एक बार हम सेल्फ मार के देखते हैं, हल्का सा, हल्का ही मारियो। अनस अनस रुक जा, चलो। सबसे पहले बैटरी का वायर लगाएंगे। चलियो ओके। जैसे सेल ने मारा तो सब कुछ छुप के आ रहा है।